हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ एक ऐसा मिरेकल सूप जो कि आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा इन विंटर्स में जो अभी स्टार्ट होने वाली है और आपकी इम्यूनिटी को बहुत ही स्ट्रॉन्ग करेगा। तो आइए शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने इंग्रेडिएंट्स में लिया है, गार्लिक लिया है मैंने 1 टेबलस्पून लिया है, चॉप करके लिया है। कॉर्नफ्लावर लिया है, सेम 1 टेबलस्पून लिया है मैंने कॉर्नफ्लावर। इसको हम थोड़ा पानी में डाइल्यूट करके डालेंगे। ऑनियन मैंने 2 टेबलस्पून लिया है चॉप्ड। कैरेट मैंने 3 टेबलस्पून लिया है, एकदम चॉप किया है। लेमन लिया है, ऑयल 1 टेबलस्पून लेंगे और मेन इंग्रेडिएंट इसमें रहेगा हमारा कोरिएंडर, जो भी बहुत ही बारीक चॉप किया है। कोरिएंडर में मैंने स्पेशली ये जो कोरिएंडर की डंडियाँ हैं इनका यूज़ किया है। लीफ भी लिए हैं पर डंडियाँ मैंने ज़्यादा ली हैं इसमें। तो आइए शुरू करते हैं। ये 1 चम्मच हम ऑयल डाल रहे हैं। ऑलिव ऑयल लिया है मैंने, आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। ऑलिव ऑयल लेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। इसमें हम सबसे पहले गार्लिक को जो हमने लिया है बारीक बारीक, सब चीज़ें हमने बारीक चॉप कर ली हैं। इसको हम इसका थोड़ा जो स्मेल है वो निकालेंगे। एकदम डार्क ब्राउन नहीं करना, सब्जी की तरह मसाला नहीं हमको भूनना है। ये सूप, इसके काफ़ी फ़ायदे हैं, हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा है इसके। अभी विंटर आ रहा है, मौसम चेंज हो रहा है, कफ कोल्ड वगैरह में ये बहुत ही आपको हेल्प करेगा, वो ठीक रखेगा आपका। इसके बाद हम अनियन डालेंगे जो मैंने चॉप करके रखे हुए हैं। एक चीज़ आप ध्यान रखिए कि गार्लिक और ऑनियन को हमें डार्क ब्राउन, सब्जी की तरह ब्राउन नहीं करना है। प्याज डाल के आप मुश्किल से 1 से 1.5 मिनट ही चलाइए, जस्ट उसका वो कड़वापन निकल जाए, दैट्स इट, उतना ही हमको चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं ये मेरा रेडी हो गया है, अनियन और गार्लिक। अब हम इसमें चॉप्ड, बिल्कुल चॉप सब्जियां जो भी मैं सब डाल रही हूँ बहुत ही बारीक चॉप किया हुआ है मैंने, चॉपर से चॉप किया था। ये कैरेट मैंने डाल दिया है इसमें। अब कैरेट के साथ हम अपनी सारी चीज़ें डाल देंगे, जैसे कि हम नमक डाल देंगे 1 चम्मच। आपको कोई भी मसाले नहीं डालने हैं। हो गया है। ये मैंने छोटा सा 1 टीस्पून नमक लिया है और पानी मैंने 1 कप डाला है। आप देख लीजिए आपको कैसे कंसिस्टेंसी इसकी चाहिए, उसके अकॉर्डिंग ही आप करना है इसको। धनिया क्या होता है, कई बार हमारे पास धनिया ज़्यादा नहीं होता है ना, तो उस केस में क्या होता है, धनिया की जो डंडी होती है जिस पे धनिया का पत्ता उगता है वो हम उसके बारीक बारीक चॉप करके डालेंगे, वही डालती हूँ मैं अक्सर। उसका एक अपना टेस्ट है। अब ये हम कॉर्नफ्लावर को 2 चम्मच पानी के साथ डाइल्यूट करके इसमें डाल देंगे, ज़रा सी उसमें थिकनेस लाने के लिए, और कोई भी चीज़ नहीं डालेंगे। अब ये हम इसमें 1 टीस्पून लेमन जूस डाल रहे हैं। ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनाया जाता है सूप और इट्स वेरी टेस्टी। मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी, अभी जैसे मौसम चेंज हो रहा है तो ये सूप आप रोज़ अगर नहीं पी सकते हैं तो एटलीस्ट वीक में 2 से 3 बार तो पी के ही देखिए। आप एक बार भी बनाएंगे ना, एक बार पिएंगे भी ना, तो आपको ये बहुत ही, आपको लगेगा आप रोज़ बनाएं। अच्छा, जो मैंने आपको लेमन दिखाया था, ये मेरा एक इंग्रेडिएंट मैंने रखा था सेपरेटली, सीक्रेट जिसको मैं बोलती हूँ। इसमें मैंने लेमन का जेस्ट डाला है, यानी कि लेमन के बारीक बारीक छिलके को बारीक बारीक किया है मैंने, छोटे से कद्दूकस के साथ में ग्रेट करके डाल रही हूँ मैं इसमें। इसका एक अपना ही एक फ्लेवर आएगा एंड आपको पता है इसके भी बहुत फ़ायदे हैं। जितना हम लोग फ्रूट खाते हैं उतना फ़ायदा, उससे ज़्यादा फ़ायदा उसके छिलके में होता है। तो इसीलिए मैंने जैसे कोरिएंडर की डंडी ली है बारीक करके, और लेमन का जेस्ट यानी कि लेमन का जो पील है वो मैंने लिया है।
तो फ्रेंड्स, अभी ये मेरा मिरेकल सूप रेडी हो गया है। तो आइए इसको सर्व करते हैं और गरम गरम सूप पीते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये सूप, मिरेकल सूप का जो रेसिपी है, अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जितना हो सके उतना आप सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपके पास ज़रा सा टाइम है तो प्लीज़ टाइम निकाल के थोड़ा कमेंट कीजिए आपको ये सूप कैसा लगा, और एक बार बना के ज़रूर पीना। थैंक्स फॉर योर टाइम।